बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरा DHL से एक शिपमेंट मैंने मंगवाया है और ये पीज़ोइलेक्ट्रिक एटोमाइज़र्स हैं और इनके साथ एक ड्राइवर है। इन्होंने 3 सैम्पल्स जो है मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट भेजे और बाकी जो है 50 पैकेजेस जो है पीसेस हैं उनके मैंने पेमेंट किया है। ये तकरीबन विद इन ए वीक ये मुझे मिल गया है यहाँ पे और इसके ऊपर तकरीबन मुझे 1165 रुपीज़ कस्टम ड्यूटी भी पे करना पड़ी है। हालांकि शिपमेंट के ऊपर जो इन्होंने इनवॉइस बनाया था ये अबाउट $6 का था। तो ये है कि चलें अभी एक बात तो बेहतर है इनवॉइस की है, कमर्शियल इनवॉइस की 6.30 टोटल वैल्यू जो है 6.30 की है। 0.1 का वैल्यू ये है इसकी एक पीस की पीज़ोइलेक्ट्रिक ह्यूमिडिफायर की और 53 है ये टोटल और एक ड्राइवर है $1 और दिस विल कॉस्ट अबाउट 6.30 लेकिन उसके ऊपर 1165 रुपीज़ हुआ है। इट्स ओके, कोई इतनी बुरा नहीं है। कि इतना से पे प्राइस हमने इसके लिए कस्टम की अदा कर दी। तो इसको भी हम अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर चीज़ों क्वालिटी क्या है। बेहतरीन तौर पर टेपिंग की हुई है। बड़ा बेहतरीन तौर पर पैक है। इनका स्पेसिफिकेशन फॉर अप्रूवल चेक में प्रॉपर ये कंपनी से हमने मंगवाया और ये इसकी स्कीमेटिक डायग्राम है, स्पेसिफिकेशन कह सकते हैं, ड्राइंग्स हैं और इसकी स्पेक्स हैं। क्या चीज़ है 350 सीसी ग्रेटर और इक्वल टू 350 सीसी पर और ये अच्छी खासी अमाउंट है। 350 ml पर और जो है ये हवा में एटमाइज कर देता है पानी को और लाइफ टाइम है 5000 आवर्स है और इसकी जो फ्रीक्वेंसी है 1700 किलोहर्ट्ज़ 1.7 मेगाहर्ट्ज़ का है और 2.5 इसकी इम्पीडेंस है। मिनरल वाटर इसमें यूज़ होगा। इसकी स्पेक्स इसके अंदर दी हुई है पीज़ो एटमाइज़र की, ये इसका टाइप है और 53 पीसेस टेस्ट क्वांटिटी 10 पीसेस को टेस्ट किया है। सैम्पल क्वांटिटी ये है 53 पीसेस है और क्वालिटी कंट्रोल इसका पास हो गया है। ये 10 पीसेस हैं जिनको इन्होंने टेस्ट करके भेजा है। दिस मीन्स कि आपको बड़ा ही एक डिटेल्ड किस्म का ये आपकी शिपमेंट के बारे में और आपके प्रोडक्ट के बारे में बड़ा ही डिटेल्ड किस्म का एक इन्होंने डॉक्यूमेंट साथ में भेजा है। इसकी टेस्ट रिपोर्ट साथ में भेजी है। SWT एक बड़ी अच्छी कंपनी है, ये पीज़ोइलेक्ट्रिक बनाने में बड़ी ज़्यादा मशहूर है और ये मेरा बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा है इससे प्रोडक्ट मंगवाने का। इसके साथ इन्होंने अपना पार्ट्स जो चीज़ें ये बनाते हैं इसका कैटलॉग दिया है और
इसके तमाम जो है ना यहाँ पे मॉडल्स दिए हैं और उनकी स्पेक्स दिए हैं, टोटल डायमेंशन करैक्टरिस्टिक्स दिए हैं और ट्रांसड्यूसर्स भी हैं, इसमें पीजियो एटमाइजर्स भी हैं, कैपेसिटी के हैं। अच्छी खासी बड़ी कंपनी है, वेल नॉन कंपनी है और इनके साथ जो इनके बिजनेस मैनेजर थे जिन्होंने मेरे साथ कम्युनिकेट किया वो बहुत ही अच्छे तौर पे उन्होंने डील किया और लास्ट टाइम तक मेरा उन्होंने साथ नहीं छोड़ा। ये एक बड़ा पॉजिटिव रिव्यू है इस कंपनी के लिए कि जो अपने कस्टमर्स को लास्ट टाइम तक उनके साथ रहते हैं, शिपमेंट पहुंचने तक, उस टाइम तक, तो वो बड़ा ही बेहतरीन है और आपकी बात को वो एग्री कर रहे होते हैं और हर क्वेश्चन पे रिस्पॉन्स करते हैं डेली। तो ये मेरा ख्याल है कि बड़ी अच्छी चीज़ है एक इस किस्म की इंटरनेशनल तजारत के लिए। बॉक्सेस हैं, इसमें लगभग ड्राइवर्स हैं, इसमें जो है पीजियो एटमाइजर्स हैं। There is a driver circuit, बड़ा प्रोफेशनल किस्म का सर्किट है। मिस्ट जनरेशन की स्पीड को कम या ज़्यादा करने के लिए इसका ड्राइवर सर्किट है, बड़ा ही ज़बरदस्त ड्राइवर सर्किट। Some sort of a reed switch है मैग्नेटिक, मतलब है कि पानी के लेवल के साथ ऑपरेट करेगा। जैसे पानी एक हद से नीचे जाएगा तो इसको जो है रीड स्विच ओपन हो जाएगा। ये एलईडी है पावर ऑन की, अच्छे तरीके से इन्होंने सिक्योर किया हुआ है इसको और अच्छे इसके अंदर फोम के अंदर डिटेल्ड किस्म का सर्किट है। एसी इन 220 वोल्ट इन होती है यहाँ, एसी इन है लाइन और लाइव और न्यूट्रल। इसमें इसके यहाँ पर 220 वोल्ट हम इन कर रहे हैं। 20 वोल्ट पे स्टेप डाउन पहले ये करेगा, स्टेप डाउन करने के बाद फिर ये एटमाइजर सर्किट है। बॉक्स है अच्छे तरीके से पैक किए हुए हैं। There are 53 such pieces. 3 are free of cost and the rest of the 50 are with cost. This will cost about $30 for 50 pieces. This is a great, very solid piece and 25 mm diameter with it's a great thing. Here the same thing is
We'll test it in our next video, how much this unit atomizes water. So thank you very much for our video. Keep in contact because in next videos I will tell about the working of this unit, and we'll observe how much this circuit produces mist.